फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ टेक्नो स्पार्क 7 मोबाइल में या फिर 7 सीरीज़ के किसी भी मोबाइल में आप यहाँ पे नोटिफिकेशन रिंगटोन कैसे चेंज कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन साउंड या रिंगटोन चेंज करने के लिए आपको चले जाना है सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको इस पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन साउंड का। आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका अभी ये वाला सिलेक्टेड है। इस स्टेप से आप यहाँ पे क्लिक करके इसको ओके कर देंगे तो ये सेट हो जाएगा। लेकिन अगर आपने कुछ अलग से डाउनलोड कर रखा है तो यहाँ पे ऐड नोटिफिकेशन पे जाएंगे और आपके सामने इस टैब का ऑप्शन आ जाएगा। तो अभी मैंने डाउनलोडेड वाला पेज खोल रखा है, इस वजह से ऐसा ऑप्शन आ रहा है। आपके सामने इस टैब से ऑप्शन आता है फ्रेश, तो आपको यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड पे क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पे डाउनलोडेड सॉन्ग्स वगैरह देखने को मिलते हैं, तो आप इसको क्लिक करके यहाँ पे ऐड कर लेंगे और ये इस लाइन में ऐड हो चुका है। और यहाँ पे स्क्रॉल करके देख लेंगे कि कहाँ पे वो ऐड किया आपने। ये वाला है वो जो आपने अभी डाउनलोडेड सॉन्ग किया है। तो यहाँ पे क्लिक करके ओके पे क्लिक कर देंगे तो नोटिफिकेशन साउंड यहाँ पे सक्सेसफुली चेंज हो चुका है आपका। तो इस स्टेप से आप यहाँ पे नोटिफिकेशन साउंड को चेंज कर सकते हैं। आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।